तो गाइस ये देखो, ये हो रहा है मेरे साथ। मैं आज ही अभी गाड़ी लेके आया और आज दोबारा से चालू हो गया। मेरे को मैं तसल्ली में बनाऊंगा इसकी बैठा के। तो ये देखो, अभी मैं सर्विस सेंटर से बाइक लेके आया। उन्होंने कहा कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल मस्त चल रही है। और वापस से वही दिक्कत आनी शुरू हो गई। देखो फिर चल गया। मेरा दिमाग ख़राब हो रहा है, क्या करूँ समझ में नहीं आ रहा कुछ। तो गाइस आप लोग बताओ और किसी की बाइक में अगर ऐसा इशू आ रहा है, गाड़ी को रेस छोड़ रही है, वापस से वही दिक्कत छोड़ दी। ये देखो गाइस, ये देखो कैसे भग रही है। ये देखो, अभी दिखाता हूँ दोबारा। ये देखो इंडिकेटर बंद हो गया, मैं ठीक हूँ भाई। तो गाइस जैसे कि मैं आप लोगों को बता रहा था, देखो दिक्कत है। देखो मैं पूरा एक्सीलेटर दे रहा हूँ, फिर भी देखो बाइक भगी और अचानक भगी तो बहुत तेज़ भगने लग जाएगी। मतलब कुछ नहीं पता कब स्लो हो जाए कब फास्ट हो जाए। सीरियसली बहुत दिक्कत है यार। तो दोस्तों आप इस चीज़ से अंदाजा लगा सकते हो, मैं स्कूटी से रेस लगा रहा हूँ और ये देखो। तो गाइस फाइनली मैं जीत चुका हूँ। गाइस अब हम ड्रैग रेस करने वाले हैं, ड्यूक और एक्टिवा। अब देखते हैं 3, 2, 1। तो गाइस मैं दोबारा जीत चुका हूँ ड्रैग रेस। तो गाइज़ अभी हमारे जो भैया हैं, मैकेनिक भैया, ये चेक कर रहे हैं गाड़ी में क्या दिक्कत है। तो ये देखो, यही भगाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, बट गाड़ी चल नहीं पा रही है। इस रेस ही नहीं पकड़ रही है, मतलब बार बार मिसिंग मार रही है, बार बार मिसिंग मार रही है। तो देख लो आप क्या हालात है इस टाइम। मतलब लिटरली बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुका हूँ यार मैं। अब देखते हैं क्या होता है। तो अभी चेक करने के बाद भैया आए हैं। भैया को डाउट लगा है कि शायद फ्यूल पम्प की दिक्कत हो सकती है। तो भैया ने अभी ये मशीन लगाई है, अभी इससे चेक करेंगे फ्यूल पम्प के बारे में। तो देखते हैं क्या होता है। और ये देखो, ये फ्यूल पम्प लग चुका है। ये फ्यूल पम्प कह रहा हूँ, फ्यूल पम्प की चेक करने की मशीन है। इसमें कुछ प्रेशर इंडिकेशन होता है। अगर ये डाउनवर्ड जाएगा दैट मीन्स फ्यूल पम्प ख़राब है, और ये अपवर्ड गया तो ठीक है। तो भी चेक अगर बिना या तो फिर इन्हें रिप्लेसमेंट करनी होती है। तो बिना चेकिंग के तो कुछ भी नहीं हो सकता। तो फाइनली पता लग चुका है। देखो ये डाउनवर्ड चला गया, इसका फ्यूल पम्प ख़राब है। तो गाइज़ अभी हम आ चुके हैं सर्विस सेंटर वापस से दोबारा। तो कल हम जब बाइक लेके गए थे, तो भाई को कल हम बाइक लेके गए थे और आज बाइक लेके गए, वापस से वही दिक्कत आ गई। तो अभी हम हस्कवर्णा के सर्विस सेंटर पे पहुँचे हुए हैं। ये वाला सर्विस यहाँ की टीम का। तो दिक्कत वही आ रही है जो अपनी पुरानी थी कि यहाँ पे से मिसिंग मार रही है। उसकी क्लिप देखो मैं डाल रखी है मैंने, आप उसे पता लग जाएगा। और अभी हमारी बाइक हो रही है अंदर वीडियो बनाना अलाउड नहीं है। सो दैट्स वाई वी आर मेकिंग फ्रॉम आउटसाइड। बट हम थोड़े से हरामी हम बना लेते हैं। अभी आई देखो अपनी घड़ी हुई है, वो चेक कर रहे हैं। वो डाउटेड जो है फ्यूल पंप का है। तो फ्यूल पंप को देखते हैं, चेक करेंगे फ्यूल पंप ख़राब है सही है। कुछ नहीं करना हमारा नहीं, उन्होंने कर रखा दिमाग खराब। पूरी डंकी का डंडा गिर दिया इन्होंने हमारा। यार सही में एक डंडा गायब हो गया। मुझे स्कूटी पे और कार में घूमना पड़ेगा अपनी ब्रेजा में। कौन सी ब्रेजा? हमारी जा चुकी है भाई। तो गाइस देखते हैं यार क्या होता है ना। दिमाग खराब हो चुका ऑलरेडी, क्योंकि यार परसों भी, कल का दिन भी पूरा ऐसे ही गया, आज का दिन भी ऐसे ही हो गया पूरा। और अब ये देखो कल कह रहे हैं कि अगर फ्यूल पंप हुआ तो कल दे देंगे, नहीं तो फिर भैया फिर और टाइम लगेगा उसको। हमने कह दिया अब गाड़ी तब देना। हाँ हमने बोल दिया गाड़ी तब देना भाई जब बिल्कुल ठीक हो जाए। बार बार आने का दिमाग हाँ खराब है यार। तो अब देखते हैं गाइस, तो मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में। देखते हैं कि वहाँ पे ठीक हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। तब तक के लिए टेक केयर। और मुझे बताना कि किस किस की बाइक में दिक्कत आ रही है। जैसे मुझे पता लगा कि एक 390 कल भी आई थी नहीं क्या, उसका भी सेम वही इशू आ रहा था फ्यूल पंप का कि मिसिंग मार रही थी। और किसकी में दिक्कत आ रही है। मतलब यार क्या बोलूं यार, मैं बहुत दुख सा हो रहा है अपनी बाइक को ऐसे देख के कि बहन एक तो नज़र सी लग जाएगी। कहता नज़र लग गई। मैं तो अपनी बाइक को पूरे काला करा रखा। काला टीके की जरूरत भी नहीं है, फिर भी नज़र लग रखी है उसे। काला इंसान है वो डरने लग जाती है। ऐसे कैसे पॉसिबल है? काला को क्यों लगेगी? बताओ यार, हद है। चलो कोई नहीं, देखते हैं कल। तो गाइज बाय बाय, मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में। तो गाइज अभी हम जा रहे हैं अपनी बाइक लेने। हम संडे को छोड़ के आए थे। कब आए थे? संडे को छोड़ के आए थे वापस। तो आपने से लास्ट ब्लॉग में हमारा देखा था। तो आज है थर्सडे। तो भाई का फ़ोन आया कि मनीष भाई हमारे शादरा वाले शोरूम के मैनेजर। हाँ तो गाइस अब डूब जा चुकी है, अब मैं वापस आ गया। तो उनका फ़ोन आया कि अनुराग भाई आपका फ्यूल पंप आ चुका है, फटाफट जाओ और ले आओ बाइक अपनी। मैंने कहा भाई बहुत बहुत शुक्रिया,
क्योंकि मैंने कई 2-3 शोरूम पे सर्विस सेंटर पता करा, फ्यूल पम्प था ही नहीं कहीं भी। सबकी एक डेट थी 27-28 तारीख, 29 तारीख। एक तो कह रही महीना भर लग जाएगा। मैंने कहा अरे मोरी मैया, मैं कहा ये कौन सा फ्यूल पम्प है। तो मैं कहना था कि सर नई बाइक है तो इसके पार्ट्स भी मिलने थोड़ा मुश्किल है। बट आपने एक्सपीरियंस अपने डलवाना थोड़े में। हाँ गाइस, मैं यही प्रेफर करूँगा जितने भी हमारे जेन 3 वाले बंदे हैं भाई, वो या तो E20 वाला पेट्रोल डलवा लो, नहीं तो XP का, वरना तो यो दिक्कत रहेगी। और यार ये बड़ी ख़तरनाक वाली दिक्कत है, एक टेंशन सी आती है दिमाग में। तो फाइनली अभी हम शोरूम पहुंचने ही वाले हैं हंस गए अंकल हम, रुक जाओ, चलो पहुंच गए हम। तो गाइस शोरूम आ चुका है। शोरूम कह रहा है, बार बार शोरूम निकलता है मेरे मुंह से। सर्विस सेंटर। तो फाइनली हम सर्विस सेंटर आ गए और अपनी बाइक के दर्शन लेते हैं क्या हो रखा है। तो दोस्तों फाइनली इसका फ्यूल पम्प हो चुका है चेंज, और अब इसका टाइम है वॉशिंग का, क्योंकि बहुत ज़्यादा गड्ढे हो गए हैं बड़े। तो हमारे इलाज आएंगे इसको वॉश करा के, ये देखो नई पॉलिश, नया तरीका पॉलिश का। बड़े लोग मतलब फाइनली अब कह रहे हैं कि फ्यूल चेंज हो चुका है तो दिक्कत नहीं आनी चाहिए, और भगवान की तरफ से ना आया तो ज़्यादा अच्छा है। तो ये हमारा वारंटी में था तो इसकी वजह से मुझे पे नहीं करना पड़ा। तो गाइस फाइनली अपनी ब्लैक बीस्ट वापस आ चुकी है, और सीरियसली बता रहा हूँ यार, फ्यूल पम्प चेंज होने के बाद ना इसका जो व्यू है, मतलब व्यू क्या हूँ फील आ रही चलाने में, वो बहुत ही अलग है। अगर आप ध्यान से देखो, दूसरा गियर बहुत स्मूथली लग रहा है, तीसरा भी बहुत स्मूथली, मतलब गाड़ी चल भी अलग ही स्मूथली रही है, बिल्कुल खतरनाक मस्त भी आ रहा है। तो गाइस थैंक यू, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, थैंक यू, टाटा, ध्यान से रखिएगा।